नहीं अब एलिजन है ये टूट। शॉर्ट वीडियो की शुरुआत हो चुकी है आज और धूप भी आ चुकी है बाहर बहुत तेज़। और ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे बहुत ज़्यादा नारंगियाँ लग रखी हैं। तो देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा संतरे लग रखे हैं यहाँ पे। हमारे यहाँ तो इनको नारंगी बोलते हैं। ये है यहाँ पे बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया हो रखी है। ये टूट ही नहीं अब एलिजन है ये टूट गया गाइस। ये देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा हो रखे हैं यहाँ पे। तो हम एक दो खाएंगे। यहाँ पे इसको भी तोड़ लेते हैं और ये तोड़ लिया।